क्यों 95% डॉग ऑनर्स को लगता है कि उनके पेट्स सिर्फ अटेंशन के लिए रोते हैं? अरे नहीं यार, डॉग्स कई वजहों से रोते हैं। कभी कभी वो डर जाते हैं या घबरा जाते हैं, कभी कभी उन्हें दर्द होता है या बस थोड़ा प्यार चाहिए होता है। क्या आपको पता है डॉग्स के भी आंसू की नलियां होती हैं, पर उनके आंसू हमारे जैसे नहीं बहते। उनके आंसू उनकी नाक और गले में वापस चले जाते हैं। और उन अफवाहों का क्या? अरे नहीं, डॉग्स आपको बेवकूफ बनाने के लिए नहीं रोते, वो बस बात करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो अगली बार अगर आपका पप्पी रोता हुआ दिखे तो याद रखना, शायद उसे बस थोड़ी दिलासा या डॉक्टर के पास जल्दी जाने की जरूरत है। उनकी पूंछ हिलाते रहो और उनके आंसुओं को दूर रखो।